सुप्रभात दोस्तों, मेरा नाम अक्षयनी शर्मा है। आज मैं आपको म्याऊं म्याऊं कविता सुनाने जा रही हूँ। सोई सोई एक रात में सोई सोई रोई एका एक बिलख कर रोई। रोती क्यों ना मुझे नाक की एक नोक पर काट गई थी चूहिया काट गई चूंटी पर। सचमुच बहुत डरी चूहिया से सच बहुत डरी मैं। खड़ी देख चूहिया हूँ मैं, लगी कांपने घड़ी मैं। सूझा तभी बहाना मुझको सूझा एक बहाना। जरा डराना चूहिया को भी जरा डराना। कैसे भला डराऊं उसको कैसे भला डराऊं। धीरे से मैं बोली